अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल XYZ Budgies Parrot। उम्मीद है आप सब दोस्त खैरियत से होंगे और अपने बर्ड का अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। फ्रेंड, पिछली एक वीडियो में मैंने आपको दिखाया था कि एक बर्ड की टांगें जो हैं ख़राब थी, तो उसको ठीक करने के लिए मैंने जो है वो धागा बांधा था। तो आज मैं वही आपको दिखाऊंगा कि बर्ड के जो पाँव हैं वो बिल्कुल ठीक हो गए हैं। यही आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है। आइए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, आप ये देख रहे होंगे, ये जो सामने जो बच्चा है इसको अभी मैं पकड़ के आपको दिखाता हूँ। तो इसको जो इसके पाँव जो हैं वो ठीक नहीं थे, तो अभी तो माशाल्लाह से ये काफ़ी बड़ा हो गया है। तो इसके उस टाइम तो इसके जो हैं वो पर भी नहीं थे आए हुए। अभी आप ये देख रहे होंगे अभी तक डोरी जो है इसके पाँव में है। तो आज मैं एक तो इसकी डोरी काट दूंगा, तो ये माशाल्लाह से बिल्कुल इसके पाँव जो हैं वो ठीक हो गए हैं। तो बहुत सारे दोस्त जो हैं वो कहते हैं बच्चे जो हैं वो उनके पाँव ख़राब हो गए हैं, तो उस उनके लिए यही है कि वो आसान हल यही है, आसानी से ये डोरी आप बांध लें तो बच्चे जो हैं वो अपनी टांगें बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, ठीक कर लेंगे। तो आज मैं इसकी जो है ये डोरी जो है वो काट दूंगा। ये डोरी जो है इसकी मैंने काट दी है। अभी ये जो है साइडों पे इसके जो धागा लगा हुआ है इसको भी काट के इस बर्ड को छोड़ दें। ये बिल्कुल आसानी से जो है वो केज में फ्लाई कर सकेगा। फ्रेंड, आप ये देख रहे हैं ये वो बच्चा है जिसकी टांगे नहीं थी ठीक, लेकिन अभी ये माशाल्लाह से इसकी टांगे जो हैं वो बिल्कुल ठीक हो गई हैं और ये अब तो फ्लाई भी कर रहा है। देख रहे होंगे आप इसके पाँव जो हैं वो बिल्कुल ठीक हो गए हैं। तो आज की वीडियो में मैं यही दोस्तों को बताना चाह रहा था कि ये ट्रीटमेंट अगर आप करेंगे तो आपके बर्ड के जो पाँव हैं जो ख़राब हो जाते हैं, टांगें खुल जाती हैं, तो वो बिल्कुल आसानी से आप ठीक कर सकते हैं। जिन दोस्तों ने अभी तक मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। ओके, अल्लाह हाफिज़।